जय हिंद दोस्तों, ये है हमारे स्टोर पर सबसे ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट। इस प्रोडक्ट के साथ बॉक्स में आता है ये हैवी मेटल गार्ड आपकी सेफ्टी के लिए। साथ में आती है ये ब्लेड खोलने वाली चाबी, बहुत ही ड्यूरेबल है, जितना भी टाइट ब्लेड हो आप आसानी से खोल सकते हैं। साथ में आता है एक सेट ऑफ कार्बन ताकि आप अपना ग्राइंडर ज़्यादा टाइम तक यूज़ कर सकें। और ये है हमारा बेस्ट सेलर डोंगचेंग 4 इंची एंगल ग्राइंडर। पतली बॉडी में है, ना गर्म होता है ना लोड मानता है, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी में है। इसको ऑर्डर करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें।